वो पहाड़ दिख रहे हैं ना, वो चाइना, उसके पार बिल्कुल चाइना दिखेगा आपको, बिल्कुल चाइना। ये पहाड़ देखो उधर, देखो वो टावर लगता है। जहाँ पर हम जाएंगे वहाँ पर ना टावर है, ना इलेक्ट्रिसिटी, कुछ नहीं मिलेगा आपको। हम बताएंगे आपको, सब कुछ बताएंगे डिटेल में। अगर कोई आना चाहे तो हमारी वीडियो को शेयर करना।